अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, दिस इज मिस सदर विद योर कंप्यूटर लेसन इनपुट डिवाइसेस। नाउ लेट्स स्टार्ट द लेसन। इंट्रोडक्शन ऑफ द लेसन। अ डिवाइस यूज्ड टू प्रोवाइड इनपुट डेटा इनटू द कंप्यूटर। विदाउट एनी इनपुट डिवाइस अ कंप्यूटर वुड ओनली बी अ डिस्प्ले डिवाइस एंड नॉट अलाउ यूजर टू इंटरेक्ट विद इट। A computer accepts data and instruction. It processes the data according to the instruction. Computer cannot work on its own without data and instruction. It need to take them as input for which input devices are used. There are many type of input devices. Keyboard and mouse are the most commonly used in input device. इस चैप्टर में बच्चों आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि कंप्यूटर कोई भी वर्क नहीं कर सकता खुद से जब तक हम उसे कोई इंस्ट्रक्शन या कमांड ना दें। कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन या कमांड देने के लिए हम मुख्तलिफ डिवाइसेस यूज करते हैं। कंप्यूटर को डिवाइस देने के लिए कीबोर्ड और माउस एज अ इनपुट वर्क करते हैं, इसे हम इनपुट डिवाइसेस भी कहते हैं। Alphabetic keys. The keys on which the letter like A, B, C are printed are called alphabetic keys. There are 26 alphabetic keys on a keyboard. Alphabetic keys are used to type the capital letters A to Z or a small letter from A. Arrow keys. Arrow keys have got arrows printed on them. These keys are used to move cursor on the screen. The cursor shows the position where the characters type from the keyboard will appear on the screen. Arrow keys are used to move the cursor in different direction, that is up, down, left or right. Arrow keys are also called the cursor movement key. Arrow keys की मदद से हम कोई भी character या number को type किए हुए number को आगे पीछे या up and down ऊपर या नीचे कर सकते हैं। Special keys. The keyboard has got some special keys which are used for special purpose. Some of the special keys are as follows: Enter key, Caps Lock key, Shift key, Space bar, Delete key, Backspace. Enter key. Enter key tells the computer that an instruction is over. Enter key is also used to move cursor to the next line when you want to start the next paragraph. जब हम टाइपिंग करते हैं और हमें पैराग्राफ चेंज करना हो तो हम कंप्यूटर में मौजूद किसी भी चीज को एंटर की मदद से नीचे ले जा सकते हैं या पैराग्राफ चेंज कर सकते हैं। कैप्स लॉक की। द कैप्स लॉक की इज यूज टू टाइप कैपिटल लेटर्स। जैसा कि आपको पता है कि जब भी हमें कैपिटल लेटर्स से इस्तेमाल करना होता है अपने वर्क इंस्ट्रक्शन के लिए, हमारे पास हमारे लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर कैप्स लॉक का बटन होता है, हम उसको प्रेस करते हैं तो हमारे पास कैप्स लॉक में यानी कि कैपिटल लेटर में वर्ड्स लिखना शुरू हो जाते हैं बाय द यूजिंग ऑफ कीबोर्ड। व्हेन कैप लॉक इज ऑन और प्रेस अ ग्रीन लाइट अपेयर ऑन द टॉप राइट हैंड साइड ऑफ द कीबोर्ड। कैपिटल लेटर आर टाइप व्हेन इट्स ऑन। व्हेन कैप्स लॉक इज ऑफ स्मॉल लेटर आर टाइप। Caps lock can be turned on by pressing the caps lock key once. It's turned off by pressing the caps lock key again. Shift key. Shift key is used to combination with another key. If you keep the shift key pressed and then press an alphabet keys, the letter type will appear in uppercase or capital letters. Delete key. The delete key is used to erase a letter or number type wrongly by mistake. To delete a letter or number, bring to the cursor just before the letter to be deleted and press the delete key. The delete key erases the letter or number to the right of the cursor. अगर कोई mistake हो जाए हमारे typing के दौरान तो उसे हमें erase करने की जरूरत पेश आए तो हम delete key की मदद से उस word को अपने type letter को आसानी delete कर सकते हैं। Backspace. The backspace key is also used to erase a letter or a number. The backspace key erases the letter or number to the left of the cursor. Mouse. A mouse is also an input device. The mouse is kept on a mouse pad.
When you move the mouse to the left, right, up or down, the pointer on the screen moves in the same direction. A mouse has two or three buttons in the front, left button, right button and sometimes a center button or roller. जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि ये माउस है और माउस को हमेशा माउस पैड पे रखना है रखना चाहिए. जब भी हमें कभी माउस को डायरेक्शन में चेंज करना होता है, वी यूज द लेफ्ट और राइट बटन अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द इंस्ट्रक्शन. यूजिंग अ माउस, क्लिकिंग टू सिलेक्ट एन ऑब्जेक्ट ऑन द स्क्रीन, मूव द माउस ऑन द माउस पैड सो दैट द पॉइंटर पॉइंट्स एट द ऑब्जेक्ट. Now press the left button and quickly release it. जब हम माउस को इस्तेमाल करने का तरीकेकार ये है कि फर्स्ट क्लिक, अगर हमें कोई ऑब्जेक्ट स्क्रीन पे सेलेक्ट करना है, हम माउस के को कि लेफ्ट बटन को प्रेस करेंगे, उसे हाईलाइट, इस तरह से हमारे पास सामने स्क्रीन पे मौजूद ऑब्जेक्ट हाईलाइट हो जाएगा और हमें फौरन उसी बटन को प्रेस करते हुए रिलीज करना है ताकि हमारे पास जो हाईलाइट किया हुआ ऑब्जेक्ट है वो हाईलाइट हो जाए. प्रेसिंग एंड रिलीजिंग द माउस बटन क्विकली इज कॉल्ड क्लिकिंग. ये सिलेक्ट किया हुआ ऑब्जेक्ट जो होता है वन टाइम और फौरन रिलीज करने को कहते हैं क्लिकिंग, डबल क्लिकिंग. व्हेन यू पॉइंट टू एन आइटम ऑन द स्क्रीन एंड क्विकली प्रेस एंड रिलीज द लेफ्ट बटन ट्वाइस, इट इज कॉल्ड डबल क्लिकिंग. जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा कि क्लिकिंग के सेम प्रोसीजर को फॉलो करते हुए हमें अगर बटन को ट्वाइस यानी दो मरतबा क्लिक करें तो हमें इसको डबल क्लिकिंग कहते हैं. ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग, मूविंग द माउस व्हाइल कीपिंग द लेफ्ट बटन प्रेस इज नोन एज ड्रैगिंग. रिलीजिंग द माउस बटन आफ्टर मूविंग द ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड ड्रॉपिंग. ड्रैगिंग और ड्रॉपिंग माउस का वो प्रोसीजर है जिसमें हम किसी भी चीज को या ऑब्जेक्ट को हाईलाइट करने के बाद इसको होल्ड करते हैं जब तक के हमारे पास वो ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन तक ना पहुंच जाए. होल्ड करना ड्रैगिंग, और जब वो चीज या ऑब्जेक्ट अपनी जगह पे अपने राइट पोजीशन पे पहुंच जाए दैट इज कॉल्ड ड्रॉपिंग. आई होप यू अंडरस्टैंड द लेसन. थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़.